मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप सब। तो गाइस मैं अभी चाय वाय पी के बैठी हूँ और मैंने बनाया है आज आलू पालक की सब्जी और चावल और सादा पराठा और चाय। तो मैंने तो खा लिया क्योंकि मुझे रात भर खांसी हुई है गाइस। तो मैं खांसी का दवाई उस रूम में रख के आ गई, मैंने अभी भी पिया, बाद में दिखाऊंगी, बहुत अच्छी दवाई है। और यहाँ पर कृतिका क्या कर रही है पता नहीं। तो गाइस एक बात बताती हूँ, जैसे कि मार्च में, इसी साल मार्च में जब स्कूल खुला था बच्चों के, ऑनलाइन क्लास हट के जब ऑफलाइन हो गए थे, तो उसी टाइम मैंने कृतिका को टिफ़िन खरीद के दिया था, ज्योमेट्री बॉक्स खरीद के दिया था और बैग, और क्या बोलते हैं, मैंने भी ऐसे 3 टी शर्ट लिए थे। एक डार्क पिंक है गाइज, और एक 3 है ना मेरे पास, एक कौन सा कलर है, 3 लिया था हाँ। और एक नारंगी कलर है और उसमें ब्लैक लाइनिंग है, और ये वाला भी लिया था। तो गाइज ये वाला टी शर्ट मैंने सिर्फ एक बार पहना था, और मैंने क्यों एक बार पहना था मैं बताती हूँ, फिर अभी पहनी हूँ दूसरी बार। तो गाइज यहाँ से ना ऐसे हो जाता है, देख सकते हो, ये इस साइड इधर तो होता नहीं है पर इधर हटते ही जा रहा है। तो इस कारण से मैंने टी शर्ट पहनना छोड़ दिया था, तो मैंने दोबारा पहन लिया क्योंकि पूरा नया टी शर्ट है ये, देख सकते हो इधर ही जा रहा है। जितना भी खींच के इधर करो ये तभी भी इधर ही भाग जाता है गाइज। तो वैसे टी शर्ट अच्छा है, कपड़े की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, लेकिन इस कारण मैं नहीं पहनती थी, लेकिन अभी पहनी हूँ इसलिए कि स्वेटर पहन लूँगी तो इधर जाएगा तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अभी नाश्ता वास्ता कर लिया मैंने, दवाई भी पी चुकी हूँ गर्म पानी के साथ। और वहाँ पर कृतिका कीरू कीरू देख के बोलो हाय गाइस। तो गाइस अभी सुबह सुबह मेरी दवाई लेने गई थी, तो ये क्या लेके आई मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। बहुत बेकार लड़की है बहुत। तो गाइस यहाँ पर ये अपना डॉल से खेल रही है, देख सकते हो। डॉल तो इसने बहुत पहले ले लिया था। डॉल कहाँ है? डॉल को साइड में क्यों सुला रखा है? तो ये रहा, कितनी प्यारी है, देख सकते हो डॉल कितनी क्यूट लग रही है। इसका ड्रेस भी बहुत अच्छा लग रहा है। इसका चोटी गाइस कैसे खा बिगाड़ दिया है कृतिका ने। और अभी अभी क्या लेके आई है मैं दिखाती हूँ। ये स्टार बना रही है, किस क्ले लेके आई है, देख सकते हो। सारा दिखा दो। अभी मैं क्ले बना रही, क्ले से केक क्योंकि पहले तो किलो 50 रुपये का आता था ना, अभी इतना महंगा क्यों हो गया? 70 रुपये का गाइस इसमें दिया था। ये बाल्टी है जैसा, देख सकते हो पूरा बाल्टी जैसा है, छोटा बाल्टी मान लो, ये पकड़ने वाला हैंडल भी है इसमें। तो ये आया इसका 70 रुपये का आया। कितने का सारे कलर है इसमें? ब्लैक है और कौन सा दिखाओ, मैं गिन लेती हूँ ना। ब्लैक 2 4 6 8 8 9 हाँ, और नीचे वाला 10 12 होते हैं ना पूरा। 10 कलर अब मिलता है, महंगाई भर गया इसका बहुत ही। हाँ तो गाइस दुकान वाले भी बहुत लूट मचा रखी है। पहले 50 रुपये में पूरा 12 कलर मिलते थे, अभी तो 70 रुपये का इसको सिर्फ 10 ही कलर दिए। 50 का इतना बड़ा लेके आई थी ना। हाँ लंबा सा, कितना अच्छा था। तो कृतिका यहाँ पे है। कितने रुपए का हो गया? 200 रुपए का। और गाइस उस रूम में मैंने पूरा खाना वाना बना के समेट वमेट के रख दिया है। और मैं एक बात और बोलती हूँ, रात भर मुझे खांसी हुआ है और सांस लेने में दिक्कत हुई है किसी ने। हाँ, जो मैं इसको टिफ़िन ला के दी थी मार्च में, स्टील वाली, जब मैं हॉस्पिटल में एडमिट होने गई थी 3 तारीख को, नवंबर 3 तारीख को। तो 2 तारीख को मैंने शाम को धो दिया था, स्कूल गई थी, और 3 तारीख को तो सुबह में चली गई थी डॉक्टर के पास। फिर जब वहाँ से मैं आई, घर पे आई, तो घर पे आने के देखने के बाद टिफ़िन गायब हो गया, छन्नी गायब हो गया। मतलब धीरे धीरे गाइस घर की सामान पता नहीं कैसे गायब होते जा रहे हैं। चादर भी किसी ने छत के ऊपर से चुरा ली। हाँ पूरा नया बेडशीट चोरी हो गया था गाइस। ये बात तो शायद हमने बताया था ना, हो गए 5-6 महीने हो गए। गर्मी में जब हम छत के ऊपर सोते थे गाइस तभी चोरी हो गया था। पूरा नया चादर इतना अच्छा था ना, हम लोगों ने बिछाया भी नहीं था एक बार भी। वो फर्स्ट टाइम छत के ऊपर बिछाया और छत के ऊपर ही रस्सी में डाल दिया था, और तभी वहीं से गायब, फिर मिला ही नहीं। अब मैं जाती हूँ थोड़ा सा सोने के लिए गाइस, क्योंकि दवाई पिया है, थोड़ा सा आराम मिलेगा ना, गर्म पानी के साथ पी ले थोड़ा आराम मिलेगा, थोड़ा सा सोऊंगी। क्योंकि रात भर ना खांसी ज़्यादा नहीं होती, हल्की फुल्की होती है, लेकिन गाइस सांस लेने में दिक्कत होता है। तो इसी कारण से अभी दवाई पी के थोड़ा सा सोऊंगी मस्त से, फिर उठूँगी, उठ के अपना देखती हूँ क्या करती हूँ क्या नहीं। क्योंकि अभी गाइस ऐसा हुआ तो नानी कहीं भी जाने के लिए मना कर दी है, बोले पार्क वार्क कहीं मत जाना। पेटीएम के दिन गई थी ना, तो नानी ने बहुत गुस्सा किया था, बोले भी कहीं जाना मत। बहुत ही ज़्यादा हाँ डांटा था नानी ने, तो इसलिए गाइस कहीं नहीं जाती हूँ, मैं घर पे रहती हूँ। तो ऐसी वीडियो के साथ बने रहिए। बाकी हम दिन में क्या करते हैं, शाम को क्या करेंगे पता नहीं। कृतिका भी खेल वोल के बोलूँगी ब्रश करो, नाश्ता करो। पूछा कि मैंने कि सब्जी रोटी खाना है, चाय रोटी खाना है, क्या खाना बताओ मैं लेके आती हूँ, पर नहीं, कुछ नहीं खाना है मुझे।
केले से पेट भर जाएगा। खाने मैंने वाला तो भाई थोड़ी ना एक रोटी खा लिया और 2 बार गाइस चाय पी चुकी हूँ। अदरक और काली मिर्च वाली चाय, काली मिर्च डाल रही हूँ ना चाय में, कोई मतलब काली मिर्च का टेस्ट ही नहीं आ रहा है। पता नहीं क्या काली मिर्च है। जब खोलती हूँ पैकेट से, जब खोल के जब डालने के लिए निकालती हूँ ना गाइस तो बहुत नाक में लगता है, लेकिन चाय में डाले तो कोई टेस्ट नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों। तो आजकल तो ये सब लोकल आ रहा है क्या यहाँ पर भी? काढ़ा बना के पीना पड़ेगा लग रहा है, काढ़ा, तुलसी का पत्ता, फिर सारे जितने भी गरम मसाला वगैरह है ना सब डाल के, मुझे आता है बनाना काढ़ा। मैं बनाऊंगी काढ़ा और हम दोनों माँ बेटे रात में पियेंगे, ठीक है? नहीं पीऊंगा मैं। करो क्यों? करवा काढ़ा नहीं होता है, अच्छा होता है। गाइस मैं कंबल में घुस चुकी हूँ, देख सकते हो। और गाइस ये जो दीवार जो दिख रही है ना गंदे सी, ये पता है ये जो व्हाइट वाला सीमेंट होता है कि क्या होता है ना, वो सब भरा हुआ है इसके अंदर। जो पहले रहते थे ना उन्होंने भरा था, पर अच्छे से पेंट नहीं करा रूम का। तो कोई नहीं, अगर हम इसमें, वैसे तो हमें कहीं दूसरी जगह रूम लेना है, क्योंकि दोनों रूम में जितना पैसा जा रहा है उसी रूम में हमें कहीं अच्छा जगह पर रूम मिल जाएगा, जहाँ पर टावर भी अच्छा आएगा, खुला जगह होगा। लोग कुछ माने मतलब वो है, क्या बोलते हैं? जल्दी बोलो। क्या? प्रदीप अंकल है, हाँ, वो लोग भी लेंगे। तो अभी बातचीत चल रहा है, अभी लिया नहीं है, कब लेंगे कुछ पता नहीं है गाइज, लेकिन अभी बातचीत चल रहा है। तो देखते क्या होता है। अगर वहाँ पे अच्छा रूम मिल जाएगा बालकनी वालकनी के साथ में, पूरा सेपरेट ही होगा, उसमें साथ में किचन उचन रहेगा अलग से, मतलब रूम बड़ा होगा तो साइड में किचन वगैरह सब कुछ रहेगा अच्छा सा। तो देखते हैं अगर क्या होता है क्या नहीं, कुछ पता नहीं है, अभी जाएंगे कि नहीं जाएंगे कोई गारंटी भी नहीं है। तो बातचीत चल रहा है, अब देखते हैं आगे क्या होता है गाइज। नहीं तो अगर इसी में रहेंगे तो ये वाला रूम अच्छे से पेंट होगा, दूसरा वाला भी पेंट होगा गाइज। वो तो पेंट होता ही है, लेकिन ये वाला तो अभी हम लोग कुछ महीने से रह रहे तो ये तो पेंट करा लेंगे अगर रहेंगे तो। गाइज यहाँ पर रहने का मन नहीं है, तो मोटर में इतना आवाज़ आता है, ऊपर से बिल्डिंग पूरा अंदर, यहाँ पे कोई हवा हवा अच्छे से आता नहीं, सिर्फ जाली ही है बस, घुटन सा है। छत के ऊपर जाओगे तभी धूप मिलेगा ना, तो कोई धूप ही का नामो निशान नहीं है यहाँ पे। तो दिक्कत ये है यहाँ पर, सबसे बड़ी दिक्कत तो टावर नहीं है फ़ोन में, बताओ, इसीलिए हमें वाईफाई लगाना पड़ रहा है। नहीं तो फ़ोन में भी रिचार्ज कराते 1.5-2 GB नेट हमारा वेस्ट हो जाता है। मेरा तो चलो वोडाफोन का है तो मेरे में 3 GB नेट आता है, वो भी वेस्ट हो जाता है। वाईफाई लगाना पड़ा है, वो तो ऑनलाइन क्लास कृतिका का नहीं होता तो शायद वाईफाई हम लगाते भी नहीं। अभी आदत पड़ चुका वाईफाई का गाइस, क्योंकि वीडियो भी अपलोड करते तो वाईफाई से बहुत जल्दी अपलोड हो जाता है। अब फ़ोन के डाटा से करोगे बिल्कुल अच्छे अपलोड नहीं होता है गाइस। बहुत, जब हमारा रिचार्ज ख़त्म हो जाता है हम छत के ऊपर जाते हैं ना वीडियो अपलोड करने गाइस, कम से कम 1-1.5 घंटा लग जाता है वीडियो अपलोड करने में। बाप रे, मैं तो बहुत परेशान हो जाती हूँ, इसीलिए वाईफाई मतलब लगा रखा है, वही ठीक है। अभी आगे देखते क्या होता है क्या नहीं, रूम का कुछ पता नहीं इतना अच्छे से, बाकी बातचीत चल रहा है। अगर कहीं अच्छा जगह मिल जाएगा फिर देखेंगे, नहीं तो अभी तो फ़िलहाल हम यहीं पे ही हैं। और अभी मैं थोड़ा सा लेट रही हूँ, कंबल संबल ओढ़ के थोड़ा लेटती हूँ, क्योंकि खांसी का दवाई पीने से थोड़ा सा आराम करना चाहिए ताकि दवाई असर करे। आकृति का यहीं पे साइड में खेल रही है, उसको खेलने देती हूँ, मैं थोड़ा सा आँख बंद करती हूँ, क्योंकि मोटर का इतना आवाज़ आ रहा है ना कि नींद नहीं आएगा। वैसे कंबल के अंदर घुसी रहती थोड़ी देर, काम तो सारा हो ही गया। कृतिका का पापा ने पानी भर दिया, कपड़ा धो दिया, सूखा उखा के नहा धो के चले गए। गाइज हम गर्म पानी से नहाते हैं, वो पूरा एकदम चिल्ड वाला पानी हमारे यहाँ पे आता है। जो गांव में नलके से जो पानी निकलता है ना गाइज, वो गर्म होता है फिर भी, लेकिन यहाँ का तो ये नलके का ये टंकी का पानी इतना, मतलब मोटर वाला पानी गर्म भी नहीं होता है, इतना ठंडा। उसी ठंडा पानी से नहाया, कपड़ा धोया, और उसी खाली शरीर में छत के ऊपर कपड़ा उपड़ा से दे के आके नाश्ता भी करके फिर जाके कपड़ा पहना। मैं कितना गुस्सा कर रही थी, कैसे मत करो, ठंड लग जाएगा। तो चलिए फिर थोड़ा सा आराम कर लेते, फिर उसके बाद दिन में हम क्या करते क्या नहीं सब दिखाएंगे आपको। गाइस यहाँ पे कृतिका खा रही है खाना, रोटी और सब्जी, मतलब चिकन है, इसकी मामी के घर से दिया था वही चिकन। और गाइस मैंने भी खाना खा लिया, यहाँ पे देख सकते हैं प्लेट पूरा खाली है। मछली खाए और साग की सब्जी थी, उससे इसे खाया, और एक चिकन भी मैंने भी लिया था। गाइस मैं 12:30 बजे सोई थी, 3 बजे उठी हूँ, 3:09 पे उठी हूँ। इतना नींद, दवाई पीने के बाद से बहुत नींद आ रहा है। यहाँ पर कृतिका सोई है, देख सकते हो। उसकी नींद में मैंने चारों तरफ से हटा के बिस्तरा उठा के झाड़ू लगा दिया। सुबह का बिस्तरा भी 5:30 बजे उठाया गाइस। और ट्यूशन जाने के लिए, उठ जाओ बाबा, उठो, ट्यूशन जाने लेट हो रहा, उठ जाओ मम्मा, उठो जल्दी, बाल बांध दो, उठ जाओ। इसको ट्यूशन भेज के मैं फटाफट से बर्तन वर्तन धो लेती हूँ, फिर रात का खाना क्या बनेगा पता नहीं, उसके पापा आने के बाद ही बनाऊंगी खाना गाइस। यहाँ पर कृतिका खा रही है, क्या खा रही हो? तेरे मेरे का भाई बिंगो मेरे। और मैं यहाँ पर दूध गर्म कर रही हूँ, कॉफ़ी बनाऊंगी। और ये रहा मूढ़ी,
आज बहुत ज़्यादा ठंडा है तो इसलिए कॉफ़ी पियेंगे। और बज रहे 8। अभी कुछ भी बनाने का तैयारी नहीं हुआ। कल की सब्ज़ी भी है, आज की भी सब्ज़ी है। अभी देखते हैं चावल बनेगा और क्या बनेगा देखते हैं गाइस। बैगन है तो बैगन का भरता भी कुछ बनाएंगे गाइस। वहाँ पर किसी का दूध मुड़ी खा रही है देख सकते हो। और मैं यहाँ पर कॉफ़ी को बीट कर रही हूँ। बीट वाला कॉफ़ी पियेंगे। और यहाँ पर गेम खेल रहे हैं। और मैं बीट करते करते थक गई थी। अब उसके पापा कर रहे देख सकते हो। बहुत मेहनत लगता है गाइस इसमें, पर पीने में मज़ा आता है। ये पूरा वाइट हो जाएगा। किरू कैसा लग रहा है दूध मुड़ी? बहुत दिन के बाद खा रही है ना। यहाँ पर देख सकते हो फेंट लिया है, पूरा वाइट नहीं हुआ है, तभी भी हुआ है काफ़ी। और यहाँ पर दूध गर्म है। और वहाँ पर देख सकते हो गेम खेला जा रहा है। यहाँ पर हम कॉफ़ी और मुड़ी खा रहे देख सकते हो। ये रहा बीट वाला कॉफ़ी। पटेली औरत हमेशा लड़ती रहती है मेरे से। आई एम विनर। गाइस यहाँ पर शिवांश आ चुका है मेरे पास। हम लोगों ने कॉफ़ी पी लिया है। कॉफ़ी पीने आया ही नहीं। चिंटू कॉफ़ी पिएगा? हाय कर दो। हाय गाइस कर दो। हाय ऐसे करो। हाथ दो, हाथ दो, हाथ दे। हाथ दे। हाथ नहीं दे रहा है गाइस। तो गाइस आज मैं दवाई खाने के बाद 12:30 बजे से लेकर 3 बजे तक सोई हूँ। तो दवाई का तो बहुत ही मस्त वाला नींद आया था। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए टाटा बाय बाय। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बाय बाय। बाय कर दो चिंटू, बाय कर दे, बाय कर दे। आ जल्दी जल्दी जल्दी। आजा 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 आजा।